अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, तुसा दे पे वैली इलेक्ट्रॉनिक्स यूट्यूब चैनल में मोहम्मद अली। दोस्तों भरा एलसीडी का मसला ये है, इस टाइम चलती पई है, लेकिन इन मसला ये है जो इन आवाज़ भी शोर बहुत ज़्यादा है। तो मैं सुना देना हाँ थोड़ा ज़्यादा। एलसीडी का यह मसला है जो इंदा आवाज़ बहुत ज़्यादा शोर होंगे। मकसद है कि आवाज़ क्लियर नहीं आता, तो उनके की सारा जरा छोटा जरा फॉल्ट है। तो मैं तो दसाना हाँ कि इन स्पीकर भी सही हैं, ये स्पीकर भी ठीक है। मकसद है कि इस टाइम में चलती भी पे, लेकिन इन मेन मसला है इन इस IC 1517 IC को अस चेंज करे स्विच मसला है। इन वोल्टेज ड्रॉप थी पैन जी वजह तो आवाज़ क्लियर नहीं आता, तो IC शॉर्ट भी थी सकती है। ये को चेंज करके तो दिखाने तो वह चेक करने जो ये IC सारी काम करेंदी या नहीं करेंदी। दोस्तों भिराओ IC असा चेंज कर छोड़िए। IC इन जी ओल्ड IC है वो वधी है, ठीक है जी। IC का नंबर है 1517। हूँ पूरे फुल ऑन करके चेक करने हैं जो ऑन थी गई है। इतनी पकड़ ऑन करके देखते हैं क्या इंदा आवाज़ सही आंदा है या नहीं आंदा। मैं तुमसे इतनी मोहब्बत करता हूँ, तुम्हें पाने के लिए मैं किसी की भी जान ले सकता हूँ, बेहतरीन, और अपनी जान दे भी सकता हूँ। ठीक है जी। सारी IC 100% वर्क करेंदी पे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करे। सो कोई भी मसला होवे पूछण की गाल तुम कमेंट पूछ सकते हो। थोड़ी देरी भी उसी भरपूर रहनुमाई करे। अल्लाह हाफिज़।